einige, also sie hat gesagt, gut, besser, best. Am besten. Okay. Gut, besser, am besten. Some people say, der Beste. Die Beste. And das Beste. Okay. So, we will learn how to use adjective in comparative superlative. Okay? Das machen wir heute. Aber, before das, will ich eigentlich einige adjective. Ja, zeigen. Sie sind uns super wichtig. Sie wissen vielleicht schon in A1, in A2 auch. Aber einmal will ich das garantieren, ob Sie das alles immer noch im Kopf haben. Ich sage das Wort, Sie sagen Bedeutung und dann ein Beispielsatz. Zum Beispiel, ich sage beschäftigt. You should know the meaning and then at least one sentence. Beschäftigt, busy. Oh, ein Satz bitte. Simple sentence, without ending. Beschäftigt. Mein Vater ist sehr beschäftigt. Okay, anybody else? Ich bin beschäftigt mit meinen Kindern. Okay, ich bin, hast du keine Zeit für Unterricht? Dann, okay, ich bin beschäftigt mit meinen Kindern. Mein Vater ist beschäftigt. Ich bin beschäftigt. Also, bis hier ist das dann Adjektiv. Alles klar. Nötig. Was ist nötig? Notice dena? Nein. Necessary. Das ist nötig. Das ist sehr nötig. Nötig kann man auch sagen, notwendig. Okay? Nötig. Important. Necessary. Im Kontext. Ja. Was? Baki log silent karke rakhe. Jo bole wo on karke rakho, please. Deutsch lernen, nötig für mich. Verb? Deutsch lernen ist nötig für mich. Okay, das ist necessary. Das ist nötig für mich. Das Handy ist sehr nötig. Bekannt. Bekannt ist famous, popular. Ja. So? Ja, Chetan Bhagat ist der famous Bekannt writer. Okay, Schriftsteller, writer is Schriftsteller, or author is author, Schriftsteller, klar. So, first we take these adjectives, we'll make at least one sentence, and then we will see comparative, superlative, how to use adjective with ending. So, das ist eigentlich ganz wichtig, nötig für uns. Das Thema ist sehr nötig. Bekannt, Chetan Bhagat ist bekannt. Ich bin noch nicht bekannt. Okay, wir werden auch bekannt. Klar. Erfolgreich. Was ist erfolgreich? Erfolgreich. Successful. Okay. Er ist erfolgreich. Sie ist erfolgreich. Mein Freund ist sehr erfolgreich. Okay? Erfolg is success. Erfolgreich is successful. Bedauerlich. Regrettable. Okay? Bedauerlich. Berühmt und bekannt. Fast gleich. Das ist gleich. Same hier, ich treffe. Das ist berühmt. Das ist bekannt. Famous. Bedauerlich, regrettable. Regret होता है किसी चीज़ का. Regret होता है. Bequem,
comfortable. Beispiel, Beispiel bitte. Das finde ich nicht bequem. Das Sofa finde ich nicht bequem. Das ist aber ein bequemes Sofa. Bequem, comfortable. You feel like, yeah, sitting on it. Bequem. Biose? Bad. Bad. Biose bedeutet, also mein Freund ist Biose. Also, Biose bedeutet negativ. Schlecht. Biose bedeutet devil kind of. Okay? Mein Chef ist sehr böse auf mich. Bahut gussa karta hai, naraz rehta hai. Also das ist ein negativ. Böse. Nett und böse ist Gegenteil. Nett is nice. Böse, also Gegenteil von nett. Nicht so nett. Okay. Glücklich. Beispiel? Example, please. Ja, ich bin glücklich, dass ich Deutsch lerne. Ich bin glücklich, dass ihr hier seid. Glücklich. Glückliches Kind. Adjective ending will come only if after adjective some noun is there. Only then. Cutish. Ja, chaotic. Also etwas ist nicht in Ordnung. Something is not in order. Vyavasthit nahi hai. Chaotisch. Dumm. Ja. Beispiel? Er ist dumm. Er ist dumm. Okay. Er bedeutet nicht ich. Ja. Ja. Dünn. Dünn. Also slim. Slim. Slim is actually still positive, but dünn is negative side. Slim means your body is slim, so everybody wants slim body. But dune means chipda, very, very, na? Usko jarurat hai, he or she needs some nutritions. So that is negative, na? Yeah, chipdi. Okay, why won't that man jo? Why is? White. White. Also, why is this sofa? Why is a band? Why is a wand? White. And why is soft? Soft. Das ist soft. Das ist white. Mein Hemd ist weiß. Okay, weiß ist Hemd. Freundlich. Friendly. Wir sind alle freundlich. Okay? Momentan. Momentan sind wir freundlich. Manchmal sind wir böse auch. Manchmal sind wir nicht so freundlich. Ja, wir sind chaotisch auch manchmal. Okay, fantastisch. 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 Okay, und eifersüchtig? Eifersüchtig. Eifersüchtig bedeutet, also, jealous. Beispiel? Also, ist eifersüchtig. Ich habe. Du hast keine Freundin, du bist eifersüchtig. Kann sein, oder ich habe viel Geld, sie haben nicht so viel Geld, sie sind eifersüchtig. Okay? Meine Karte hat Nissan gemacht. निशान कर दिया ये सोचता है मेरे पास तो कार नहीं है सर की कार को भी निशान कर देता हूं आज दस इज द एरिस्ट आई फॉर जस्टिस या ओके कर मत देना महाराज या क्लार आज फाउल फाउल इज लेजी फाउल लेजी स्लेस या गिगेंटाइल फॉर गुड ओके गुड Und schlecht. Schlecht. Erfolgreich? Successful. Erfolg is success. Erfolg is noun. But these all are adjectives here. Gehorsam?
Gehorsam. Zum Beispiel, mein Vater sagt, Leukaran, du musst das machen. Ich sage, okay, Papa, das mache ich. Ich bin gehorsam. Okay. Ja. Also, mein, was hast du gesagt? Nein, also, mein Großvater hat mir immer etwas gesagt und dann habe ich plötzlich sofort gemacht. Ja, und wenn ich meinen Kindern was sage, hallo, komm hier, dann kommt mein Kind. Also, ich sage, du musst das machen und dann macht man das. Ich bin der Lehrer, Hausaufgabe, sie machen, ohne Probleme. Okay, also, gehorsam. एक आदमी ने तो डिक्शनरी में देखना शुरू कर दिया है. ओके, क्यों नहीं जी, ये थ्योरम. ओके, गेहोर्जाम मींस ओबीडियंट. गेहोर्जाम मींस यू ओबे, आज्ञाकारी, क्लार. गेहोर्जाम श्लेष्ट या श्मुत्सिश, डर्टी. श्मुत्सिश, डर्टी. Yeah. Dein Zimmer ist schmutzig. Ja? Dann polluted, pollution. Verschmutzig. That is verschmutzig. Verschmutzig. Ja, verschmutzig is polluted. Schmutzig is dirty. Reich? Rich. Egoistisch? Egoistisch. Ja, voll von Ego. Ich mache nicht. Okay? Er kommt, er geht vorbei, aber er grüßt mich nicht. Namaste nicht karta hai mere se. Er ist egoistisch. Ja? Also, das ist nur ein Beispiel. Indirekt? Indirekt. Ja. Direkt? Gegenteil? Indirekt. Illegal. Ja, nicht legal. Ja, das ist illegal. Richtig? Müde? Okay, Beispiel bitte? Heute ich bin sehr müde. Falsch. Noch ein Beispiel? Heute bin ich. Koma laga ke aap bach nahi sakte. Heute and then verb will be always on second position. आप वो इंग्लिश वाली स्टाइल यहाँ नहीं चलाओगे कि कोमा लगा दिया मैंने. ऐसे देखा आपने? आपसे मत देखो. Das geht nicht. गूगल में देखा है, बुक में देखा है. ये तब चलता है जैसे आप कोई सेंटेंस स्टार्ट करते हो, वेल, अल्जो या बिथ्यूंगे, ऐसे कोई पर्टिकुलर उनमें चलता है. नॉर्मल सेंटेंस में आप ऐसे बच नहीं सकते कि यू हैव टू यूज वर्ब ऑलवेज ऑन सेकेंड पोजिशन. ओके, क्ला. और जब आपने कोमा लगाया होता है तो सुनता थोड़ी है कोमा. सो वर्ब सुननी चाहिए ऑन सेकंड पोजीशन. कोमा नहीं सुनता ना. ओके, क्ला. नॉयगिरिश, नाइन. नर्वस इज नर्वस. नॉयगिरिश, व्हाट इज द दास? आजो, नाइन. नाइन, क्यूरियस. Wie heißen Sie denn? Then. Generally, if you are using then in the middle of the sentence or at the end of the sentence, means the person is very curious who is making the sentence. Yeah? Woher kommst du? Zum Beispiel. Ich komme aus Rajasthan. Nein, sag mal genau. Woher kommst du denn? Then means I am very curious. तुम हो कहां से बताना जरा. इश्को मैं आउस भगत सिंह की ढाणी. ओके, आजो. इश्को मैं आउस जयपुर. गिनाओ. दस इज डन. ओके, शिक. स्टाइलिश. राइस. रिच. हिल.
Hilfs bereit? Helpful. Helpful. Ist hilfsbereit. Hilft anderen sehr gerne. Freundlich? Frisch? Fresh. Fresh. Okay. Und notwendig? Necessary. Fähig. Fähig means also capable. Capable of doing something. Ist fähig. Yeah. Der Premier Minister ist fähig. Entschuldigung. Reif. Reif is ripe, mature. Reif, mature. Ist noch nicht reif. Okay. Was ist das? Notwendig ist necessary. Charmant, hier gab es etwas. Okay, ich weiß nicht, was hier war. Dünn, weiß, dumm, indirekt, illegal, altmodisch, attraktiv, abenteuerlich, adventurous, abenteuerlich, arbeitslos, jobless, langweilig, boring. Einfach. Okay. Deutsch ist? Einfach. Ja, gut. Welche Wörter sind immer noch neu? Sie können mal checken. Sind alle Wörter jetzt klar? You know all the words? Or I will ask you. Verdächtig. Jispe Shak hai. मुझे लगता है खून इसने किया है. Erist verdächtig, doubtful. Verdächtig. You are suspect. Schick is stylish. Sickes Hemd. Okay. Sickes Auto. Praktisch. Was is praktisch? Practical. Practical. Yeah. Das ist praktisch. Man muss das lernen. Das ist praktisch. Also das sind dann Adjektive. Es gibt ja hunderte noch, aber das habe ich einfach geschrieben, damit Sie sicher sind. Sicher? Sure. Okay. Sicher is also safe. Das sind auch Adjektive. Wir lernen eigentlich heute comparative. Yeah, we are learning comparative. Adjective haben wir gesehen. We are learning aber comparative. Wie können wir normalerweise comparative? Okay, ich schreibe hier. Im Englischen, Sie sagen gut. Good, better, best. You say good, better, best. Cheap and comparative? Cheap. In English, comparative? Cheaper. And? Cheapest. Okay. Beautiful? Here it is ER. Beautifuler? Nine. That's great. Yeah. More beautiful and most beautiful. Yes. Okay. So you say more beautiful and most beautiful. Okay. Intelligent? Intelligent, more intelligent. तो ये तो बड़ा लफड़ा है भाई इंग्लिश में तो. Means how you remember that more आएगा कि नहीं आएगा? कोई ट्रिक है क्या? होगा? कोई पता नहीं? मुझे नहीं पता. और इसमें
चीप में चीपर, इसमें मोर चीपर, मोर चीप, ऐसे नहीं बोलते। ये क्या चक्कर है? जर्मन का चक्कर नहीं है, ये इंग्लिश का चक्कर है। जर्मन में तो इजी है, जर्मन में तो ये लफड़े है ही नहीं। जर्मन में सिंपल, चीप, चीपर, चीपेस्ट, लाइक दिस ओनली। देखो इंग्लिश वाला तो मुझे कोई सुन तो नहीं रहा ना, और क्लास के बाहर वाला तो इंग्लिश वाला तो अपने पल्ले नहीं पड़ा। मैं तो ऐसे तुक्के मारता था कि कोई वर्ड बड़ा है तो उसमें मोर लगा दो, राइट? ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल, ठीक है। छोटा है तो उसके ER लगा देता था, या ठीक है, पता नहीं रूल जो भी होगा। बट ये चक्कर है वो जर्मन में नहीं है, इसलिए मुझे जर्मन अच्छी लगती है। ओके, सो इंग्लिश इज बिट कॉम्प्लिकेटेड, बट जर्मन इट इज सिंपल था। चीप इन जर्मन यू से बिलिश, बिलिश, बिलीगर, बिलिक्स्ट, बिलिक्स्ट, सिंपल, एसटी, यही है। देन सपोज यू से ब्यूटीफुल इन जर्मन शोन, शोन, शोनर, शोन्स, सिंपल, किसी का भी ले लो आप। नॉय, नॉय, नॉइस्ट, शोन, शोनर, शोन्स्ट, ओके, सिंपल है ना? या लाउड बेटे, किसका बता? हाई, हाई, हाई के लिए मैंने यहां पे 6 स्पेशल केसेस, 6 स्पेशल केसेस। इंग्लिश में हम लोग कुछ स्पेशल केस सीखते थे, गुड, बेटर, बेटर, बेस्ट। इंग्लिश में हम लोग स्पेशल केसेस सीखे ना हमने, गुड, बेटर, बेस्ट। जैसे इंग्लिश वाले में यहां पे तो आपने चीप, चीपर, चीपेस्ट, तो तीनों में चीप तो है ही, राइट? बट यहां पे गुड में जी से बी बन गया। ऐसे कुछ स्पेशल केसेज इंग्लिश में होते थे। जर्मन में भी ऐसे 6 केसेज हैं जो स्पेशल है, केवल वो 6 स्पेशल आपको सीखने हैं। वो कौन कौन से हैं? गुड, फील, गैर, ना, हॉक, ग्रॉस। ओनली दीज 6 केसेस वी विल लर्न। गुड, बेसर, बेस्ट, फील, मेयर, माइस्ट, गैर्न, लीबर, लीब्स्ट, ना, नेहर, नेक्स्ट, नेक्स्ट, हॉक, ह्योहर, ह्योक्स्ट, ग्रोस, ग्रियोसर, ग्रियोस्ट, टी ओनली। ये 6 केसेस आर स्पेशल, स्पेशल कैटेगरी। यू कैन कॉल देम रिबेलियंस, दे डोंट फॉलो एनी रूल्स। बाकी सब में तो हम लोग ER और ST, EST लगाएंगे, बट इन केसेस को ऐसे ही लर्न करना है। अब कई लोग सोच रहे हैं ये इसमें आम क्यों नहीं लगाया आपने, सर आम बेस्टन कर दो, राइट? यस प्लीज, आज, आल्स, राइट? वो तो रूल बताऊंगा आपको मैं कैसे यूज करते हैं सेंटेंस में, वो जब जरूरत पड़ेगी, जब सेंटेंस में यूज करेंगे। अभी इनका कंपैरेटिव सुपरलेटिव बनता कैसे है उसकी बात कर रहे हैं अपन। सो मोस्ट ऑफ द टाइम यू विल राइट ER इन कंपैरिजन, लाइक चीप, चीपर, बिलिश, बिलीगर, ओके। मोस्ट ऑफ द टाइम यू विल राइट ओनली ER इन कंपैरेटिव एंड इन सुपरलेटिव ST और EST, बट दीज 6 आर एक्सेप्शनल केसेस। When you use superlative,
सो इन कंपेरेटिव यू कंपेयर विथ समथिंग, सो सेंटेंस में यूज करेंगे तब आप वाला आल्स आएगा. फॉर एग्जाम्पल दस इष्ट गुड. जब हम लोग पॉजिटिव डिग्री बोलते हैं ना इंग्लिश में इसको, पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव. यू यूज फर्स्ट पॉजिटिव डिग्री. इन पॉजिटिव यू से दिस इज गुड, माइन कूली इस्ट जो गुड वी दाइन कूली. मतलब दोनों एक से ही है, किसी एक से को कम ज्यादा नहीं बताते हम लोग. माइन कूली या तो आपने सिंपल बूट बोला या फिर पॉजिटिव डिग्री यूज करते हैं जो और वी के साथ. जो और वी के साथ इन इंग्लिश यू से एज एज. माइन कूली इस्ट जो गुड वी डाइन कूली. जो एंड वी के बीच में आएगा पॉजिटिव डिग्री. या तो सिंपल एडजेक्टिव को यूज करके खत्म करो, और इफ यू दो चीजों को कंपेयर करते हो और दोनों सेम, कम ज्यादा नहीं बताते आप, यू आर एज इंटेलिजेंट एज योर फ्रेंड. डू बेस्ट, डू बेस्ट जो इंटेलिजेंट वी डाइन फ्रॉइंड. सो जो एंड वी के बाद में हमेशा नॉमिनेटिव, डाइन एंड फ्रॉइंड मत कर देना. डू बिस्ट जो इंटेलिजेंट वी डाइन फ्रॉइंड. Always there will be nominative case after we, and the positive degree will come as it is between so and we. You don't add anything. Okay, so so jung we, so shown we, so rice we. तुम्हारे पापा उतने rich हैं जितने कि मेरे पापा. Dine auto ist जो शोन वी माइन आउटो. डाइन फाटर इस्ट जो राइश वी माइन फाटर. डाइन ब्रूडर इस्ट जो यूंग वी माइन ब्रूडर. सो ऑलवेज देर विल बी पॉजिटिव डिग्री. क्लार? ओके. यस्ट नेमन बियर एट वास आंद्रेस. दस बार पॉजिटिव हमने पहले वाले पॉजिटिव की बात की. अभी नाउ कंपेरेटिव. कंपेरेटिव नॉर्मली बेसर आल्स कंपेरेटिव. कंपेरेटिव कंपेरेटिव ना आज जो प्लस आल्स. Do best, besser als dein Freund. You are better than your friend. Ich bin intelligenter als mein Freund. ओके, तुम अपने फ्रेंड से इंटेलिजेंट हो, मैं अपने फ्रेंड से इंटेलिजेंट हूं. इसका मतलब ये नहीं हो गया कि अपन बराबर है. ओके. डू बिस्ट बेसर आल्स. यू आर बेटर देन योर फ्रेंड. सो ऑलवेज आफ्टर कंपेरेटिव देर इज आल्स. इफ यू आर कंपेरिंग इंटेलिजेंटर एंड देन आल्स. Okay.
My school is bigger than your school. Meine Schule ist größer. Größer, na? Größer als deine Schule. It means after als, always nominative case. In positive also, so wie and nominative case. In comparative also, als and then nominative. You are better than me. English में me बोलते हैं तो यहां भी आपका मन करेगा miss करने का. Miss मत करना. Okay? You are better than me. Do better als ish. Yes. Do best better als ish. Miss मत कर देना. Do best better als ish. After als always nominative case. Kla? Okay, so in most of the cases there will be er in comparative, but these are the special rebellions. Inko dhyan rakhna hai. Gut, besser, best. Feel, mehr, meist. Gern, lieber, liebst. Nah, neher, next. Ab koi dekhe, arre umlaut tha hi nahi, kahan se aa gaya? Right, gern ka g se l kahan se aa gaya? Right, these are special cases. You have to learn them as it is. Hoch, höher. Gross, größer. Okay, klar. Comparative, superlative. Also, gross, cheap. Billig, billiger. Schön, schöner. Superlative mein kya kiya humne? सुपरलेटिव में हमने किया, एक बार रिपीट करो वापस. बिलिश, बिलिश, बिलीगर, बिलिक्स. एसटी लगाया, बट हमेशा एसटी नहीं लगता. समटाइम्स यू हैव टू एड ई एसटी. Normally it is ST, but sometimes it is EST. EST कब होता है? Last में T आए तो? Okay. अगर last में T आए तो ये कह रहे हैं EST होता है. Anything else? T D Z C H double S S C H X. मतलब टी डी और एस साउंड, यही मतलब हो गया. टी डी और एस साउंड इफ दिस इज देयर एट द एंड ऑफ योर एडजेक्टिव इन सुपरलेटिव इट विल टेक ई एस टी. फॉर एग्जाम्पल इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट. सो एर इस्ट इंटेलिजेंट, एरिस्ट इंटेलिजेंट. डू बिस्ट इंटेलिजेंटर अल्स, अल्स एर या इन एयर, एयर नॉमिनेटिव केस. ओके, कंपैरेटिव एर इस्ट इंटेलिजेंटर अल्स एयर. ये दोनों अलग अलग एयर है, ये एयर दोनों अलग अलग है. सपोज यहां पे नाम लिख दिया मैंने राम, राम इज इंटेलिजेंट. नाउ आई कैन राइट हियर मे बी श्याम, श्याम इज इंटेलिजेंटर आल्स राम. ओके, नाउ मोस्ट इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट टेस्ट होगा ना आपकी बार. सुपरलेटिव करते हैं तो ये मजेदार चीज आएगी. सुपरलेटिव आप करते हो, इसको इधर सेट करके यू कैन सी दिस. यस,
इंटेलिजेंट का सुपरलेटिव क्या होगा? ईएसटी लगेगा. नॉर्मली देर इज एसटी इन सुपरलेटिव, बट बिकॉज टी इज कमिंग एट द एंड वर्ड में, ये तो ईएसटी तो सुपरलेटिव के कारण लगा रहे हैं, बट इन द वर्ड टी इज देयर एट द एंड, सो यू विल एड ईएसटी. नाउ यू कैन से इन सुपरलेटिव एयर इष्ट अम इंटेलिजेंटेस्टन. देखो कितना बड़ा हो गया. आम लगने के कारण एक ईएन और लगता है, तभी आप बोलते हो डू बिस्ट अम्बेस्टन. अम्बेस्टन सुना है आपने? ओरिजिनली तो बेस्ट ही था. डू बिस्ट अम्बेस्टन, ये ईएन बिकॉज ऑफ आम लगता है. डू बिस्ट अम्बेस्टन, यू आर द बेस्ट. He is the most intelligent. Er ist am intelligentesten. कभी कभी आम लगाते हैं, कभी कभी आम नहीं भी लगाते. If you don't want to use am, then you will have to use some noun here at the end. For example, I say you all have mobile phones, but my mobile phone is the best. For example, है नहीं ऐसा. Okay? For example. So, mine handy, mine handy, मेरा तो नहीं बोल रहा है, mine handy ist am besten, am besten बताया ना मैंने इसको, ist am besten. So this is one option. I write am and add en at the end. Or I can also say ich habe das beste handy. Das beste handy. Because of das. E is the ending. ये कैसे? ये आपको वापस समझ में आएगा. एक बार यहां पे लिखता हूं मैं, फिर समझ में आएगा आपको, क्योंकि एक टेबल लर्न कर रखी होगी आपने, पिस्टल वाली, राइट? देयर दी दास दी, यू ऑलरेडी नो दिस टेबल, देन दी दास दी देम देयर देम देन प्लस एन. और ये एडजेक्टिव एंडिंग की टेबल आप लर्न करते हो तो आप पिस्टल बनाते हो. विद इन द पिस्टल देर इज ई ए एंड आउट ऑफ द पिस्टल ई एन, ना? राइट? यू रिमेंबर दिस? ओके. मैस्कुलिन फेमिनिन न्यूट्रल प्लूरल नॉमिनेटिव अक्यूजेटिव डेटिव. सो व्हेन आई से mine handy ist am besten, तो आप ये समझ लो कि जर्मन भी पहले खुद उलझ जाते थे सुपरलेटिव बनाते बनाते, तो उन्होंने सोचा कि ये फेमिनिन न्यूट्रल और का अलग चक्कर नहीं पाल के सुपरलेटिव में हर बार आम लगा दो और ईएन लगा दो. सो आम के कारण ये समझ लो डेटिव केस ले लिया, अन प्लस डिम. ओके, बट इसको पार्ट ऑफ द स्ट्रक्चर बना दिया उन्होंने. नाउ ऑल द टाइम व्हेन एवर यू यूज सुपरलेटिव यू हैव टू एड ईएन एट द एंड. यू आर द बेस्ट, डू बिस्ट अम्बेस्टन, द फोन इज द बेस्ट, दस हैंडी इस्ट अम्बेस्टन, माइन फादर इस्ट अम्बेस्टन, माइन मूटर इस्ट अम्बेस्टन, माइन फ्रेंड इस्ट अम्बेस्टन. सो अम प्लस ईएन. But if you say, I don't want to use am, then the another option. Das ist das beste
handy. Now, handy is das handy, na? Yeah. Handy is das handy. And is nominative. So I am taking it from here. Das और best जो भी है उसके साथ में ई लग गया. इसका मतलब ये हुआ कि एडजेक्टिव एंडिंग केवल इसमें आपके जनरल एडजेक्टिव में नहीं लगती. कंपेरेटिव होगा तो उसमें भी एंडिंग लगेगी और सुपरलेटिव होगा तो उसमें भी एंडिंग लगेगी. तभी तो दास बेस्ट हुआ. ओके मैं अगर बेसर बोलना हो बेटर, दिस इज द बेटर मोबाइल सपोज, तो मैं बोलूंगा दास एस्ट दास बेसर हैंडी दास बेसर है. अगेन यू सी इस्ट इज नॉमिनेटिव वर्ब है ना, ऐसे क्यों सोच रहे हो? याद है ना नॉमिनेटिव वर्ब, राइट? जाइन हाइसन वेल्डन ब्लाइबन, फोर वर्ब्स आर नॉमिनेटिव. सो हियर ऑल्दो यू आर यूजिंग कंपेरेटिव, सो इन कंपेरेटिव ऑल्सो यू हैव टू एड ई. बेसर का बेसर है. आई एम कमिंग विद बेटर मोबाइल. सपोज मैं बोलूं आई एम कमिंग विद बेटर मोबाइल. एश इश को में मिट बेसरम हैंडी. ओके ये बेसरम वो बेसरम नहीं है, राइट? सो नाउ आई एम यूजिंग विदाउट आर्टिकल. आई एम नॉट यूजिंग दिस टेबल विदाउट आर्टिकल ओन है. सो मिट एंड देन विदाउट आर्टिकल डेर दी दास इज नॉट, सो इट बिकम्स देन डायरेक्ट दास बिकम्स डेम. सो बेसरम क्लार. सो ऑलवेज बी इट नॉमिनेटिव केस अकुजेटिव डाटिव, बी इट पॉजिटिव कंपेरेटिव और सुपरलेटिव, वी नीड एडजेक्टिव एंडिंग. जैसा आपने सीखा वैसे पिस्टल वाला रूल, दूसरा आपका मशीन गन वाला. ओके वॉट एवर थ्री रूल्स जो है यू विल यूज देम. एडजेक्टिव की जो कंपेरेटिव वाली और ये आपने अभी तक ज्यादा देखी नहीं है, बट नाउ यू विल सी इन बी वन. सो मेंटली आपको प्रिपेयर कर रहा हूं, ठीक है ना? राइट. सो दीज आर स्पेशल केसेस, गुड बेसर बेस्ट एंड सुपरलेटिव. सुपरलेटिव में ऑलवेज द लगता ही लगता है बिकॉज यू कांट कंपेयर. सुपरलेटिव इज ऑन द टॉप. जो टॉप पे है उसका किसी से कंपेरिजन हो ही नहीं सकता. यू आर द बेस्ट, ये थोड़ी हो तुम भी बेस्ट मैं भी बेस्ट, ऐसे नहीं होता. यू आर द बेस्ट और आई एम द बेस्ट, ये होगा. मोस्ट लीस्ट, सो आइदर यू विल से अम इफ यू एड अम, इफ यू एड हियर अम देर विल बी ई एन एट द एंड. इफ यू राइट हियर देर दी और दास देन देर विल बी ई प्लस दैट नाउन. आप ये बात समझ गए क्या? या तो हर बारी आम लगा के सुपरलेटिव कर दो. इफ यू राइट देर दी दास देन ई, बिकॉज फिर ये वाला फर्स्ट वाला आता है जनरली, तभी तो देर दी दास लगाएगा. देर दी दास, जैसे मैं बोलूं दिस इज द बेटर वॉच, ये घड़ी बेटर है. दी उवर ना, दी उवर. दिस इज द बेटर वॉच क्लॉक. ओके दास एस्ट दी बेसर है उवर. दिस इज द बेस्ट क्लॉक. देन दास एस्ट दी बेस्ट है उवर. कई लोगों के ऊपर से जाएगा अभी, मैं समझ रहा हूं, डोंट वरी, राइट? लेकिन नेक्स्ट टाइम कंफर्टेबल फील करोगे आप. आपको अपनी ऐप में भी ये चीज वापस से इसीलिए
दे रहे हैं कि आप अच्छे से समझ पाओ, वापस से सुन पाओ कि क्या बोला था उस टाइम पे. सो दिस इज, पहले गुड बोल दूं मैं, गुड बोलूंगा तो होगा दस इष्ट डियर दी होगा ना क्लॉक तो दी गुट उअर. दिस इज पॉजिटिव, गुट ही है. दस इष्ट दी गुट उअर, दस इष्ट दी बेसर है उअर, दस इष्ट दी बेस्ट है उअर. बेस्ट का एक ऑप्शन हो रहा है हमारे पास, उअर पहले ही बोल दो. दी उअर इष्ट आम बेस्टन. ये है कि आम बेस्टन बोलने के बाद में उसको नाउन को नहीं लिखते, ऐसे नहीं लिखते कि आम बेस्टन उअर, ऐसे नहीं लिखते. आम बेस्टन इधर आ गया तो जिसकी भी बात कर रहे हो उसको पहले ही लिख दो. माई फ्रेंड इज द बेस्ट. सो माइन इष्ट अम्बेस्ट, माइन फ्रेंड इष्ट अम्बेस्टन. ओके, यू आर द बेस्ट स्टूडेंट. सो डू बेस्ट, यू आर द बेस्ट स्टूडेंट. द बेस्ट और फिर स्टूडेंट सुनता आपको तो समझ जाओ. डू बेस्ट देयर बेस्ट स्टूडेंट. और अगर मैं बोल दूं द स्टूडेंट इज द बेस्ट, दे आर देयर स्टूडेंट इस्ट आम बेस्टन. सो आम बेस्टन कर दिया उधर, तो इसका मतलब है नाउन को अपन को पहले ही लिखना है. ठीक है, समझ रहे हो थोड़ा थोड़ा? बाकी ऐप में वापस देखोगे तो और क्लैरिटी आएगी. ओके, नाउ द एक्सेप्शन. एक चीज अभी तो और बताऊंगा, ऐसे ही थोड़ी छोड़ दूंगा. ओके, यस. सो दीज आर द स्पेशल केसेस. द स्पेशल केसेस यू ऑलरेडी नो नाउ. यू नो व्हेन टू यूज एसटी, व्हेन टू यूज ईएसटी. ठीक है, ओके. या ओके, सो पॉजिटिव कंपैरेटिव एंड देन सुपरलेटिव. या द नॉर्मल रूल, चीप चीपर चीपेस्ट. दीज आर द कॉमन एडजेक्टिव. ओ, दीज आर द स्पेशल केसेस. दिस इज ऑल्सो समथिंग इंपॉर्टेंट. Here, sometimes in adjective you also use umlaut. Yeah. So, what is alt? Meaning, first of all, old, arm, poor, dumb, dumb, grob. Grob is, you can say, uncivilized, means not yet educated, or perfect. Not yet perfect, you can say. Grob, rough, you can say rough. अरे यार ये लड़का बड़ा rough है, इससे बात करते भी डर लगता है. Rough, okay? So grob, uncivilized. Heart, hard. Young, young. Cult, cold. Kurz, short. Long, long. Sharp, sharp. Sharp. कभी कभी तेज धार हो वो भी, और खाना भी शार्प हो सकता है. श्वाक वीक, स्टार्क स्ट्रोंग, एंड वार्म ओके. फ्लाक फ्लैट समतल, फ्लाक फ्लैट. फ्रो हैप्पी, रो रो इज स्टिल इन मेकिंग. ओके, अगेन नॉट फुल, नॉट कंप्लीटली मैड, अभी प्रोसेस में ही है. स्टॉल्स, स्टॉल्स मीन्स प्राउड. सार्ट
tender, delicate, soft, huh? Delicate a bit, tender. Tall, great. You are great. Do this tall. Fall, full. Klar, clear. Schlank, slim. Slim body. Schlank. Ras, quick in action. Ras. Quick in action. Okay. When you learn comparative, you have to learn these two separate tables, you can say. These words take umlaut in comparative and superlative. You can write like moose umlaut. ये चीज़ आपको नहीं भी बताऊंगा तो भी ये माना जाएगा मैंने आपको एडजेक्टिव कंपेरेटिव तो सिखा दिया है. ओके बट ये बता देता हूँ, अपनी सेफ्टी के लिए बताता हूँ मैं, ठीक है, अपनी बचाव के लिए. मतलब क्योंकि कभी कभी कंपेरेटिव में उमलाउट आता है, उमलाउट आता है. इसका मतलब ये हुआ, सपोज द वर्ड इज आल्ट. इन कंपेरेटिव आई टोल्ड यू देर विल बी ईआर, बट इन दिस केस इट विल बी एल्टर, मीन्स ई आर प्लस उमलाउट. इन सुपरलेटिव ऑल्सो इट विल बी एस टी और ई एस टी. ई एस टी बिकॉज टी इज कमिंग एट द एंड. वी लर्न टी लगेगा कि एस टी, एस टी लगेगा कि ई एस टी लगेगा. सो इफ टी इज देयर एट द एंड इन सुपरलेटिव ई एस टी विल बी द केस, बट उमलाउट विल बी ऑल्सो हियर. सो इन केसेस में उमलाउट लगेगा, ये आपको सेपरेट लर्न करना पड़ेगा. तो क्या इन्हीं में लगेगा? हाँ, ये मान के चलो इन्हीं में लगेगा अभी फॉर द टाइम बीइंग, ठीक है. आल्ट, माय ब्रदर इज ओल्डर देन मी. हाउ टू से माय ब्रदर इज ओल्डर देन मी? अल्टर बोल दिया इसने, एल्टर नहीं बोला, ध्यान से सुनना. माइन, माइन, माइन ब्रूडर, अल्टर बोल रहा है वो, एल्टर आल्स इज. नाउ यू सी आफ्टर आल्स यू हैव नॉमिनेटिव केस, एंड हियर in comparative you have to add umlaut. Why? Because this is in category of moose umlaut. This is the rule. Mein Bruder ist älter als ich. Okay. मेरा भाई सबसे बड़ा है हम भाइयों में, हम नौ भाई हैं. ओके, मेरा जो भाई है ये अमित, ये सबसे बड़ा है. सो क्या होगा? Mein Bruder अमित अल्टेस्टन. बिकॉज ऑफ, देखो, बिकॉज ऑफ दिस टी, बिकॉज ऑफ दिस टी वी डोंट यूज एस टी, वी यूज ई एस टी. एक बात तो यह है. एंड बिकॉज ऑफ आम वी नीड वन एक्स्ट्रा ई एन. दोनों ही तो लगे, दोनों ही तो लगेंगे, यही तो खास बात है. जैसे मैं बोलूं ही इज द ओल्डेस्ट ब्रदर, सपोज ये बोलता हूं ही इज द ओल्डेस्ट ब्रदर, तो होगा एयर एस्ट. ब्रदर तो डेयर होता है, एयर एस्ट डेयर एल्टेस्ट. देखो ई एस टी तो सुपरलेटिव में लगता ही है. एंड बिकॉज ऑफ डेयर दी दास पिस्टल, पिस्टल वाला ये ई लग रहा है. एयर इस्ट डेयर एल्टेस्ट ब्रूडर. अब अगर मेरे को आम अल्टेस्टन बोलना है तो ब्रूडर को इधर ही ले आऊंगा ना. डेयर ब्रूडर, डेयर ब्रूडर इस्ट आम अल्टेस्टन. शुरू में जोर आएगा लेकिन जैसे ही आपके दिमाग में फिट हो जाएगा आपको मजा आने लग जाएगा, फिर आप बोलोगे जहां भी जाओगे डोइच इश्टाइन फाक. ओके,
Klar? So, am Anfang, aller Anfang ist schwer. Am Anfang ist das schwierig, das weiß ich auch. Aber wir müssen das lernen. Ohne das geht es nicht. Ja. Hart. Das ist hart. Das ist hart. Okay. Das ist hart. Du bist härter als das. Dein Kopf ist härter als die Tafel. Okay? Tumhara sir to sabse mazboot hai. Okay? Iska sir sabse mazboot hai. Sein Kopf. Sein Kopf. Isko mat maan lena saath. Sein Kopf ist am hartesten. This en is because of am, and this e is because of t. Sein Kopf ist am hartesten. Hartesten. Okay. Klar. Jung, junger, jüngst. So, jung ki superlative kya hogi? Degree. Jüngst hogi na? ST lagega superlative mein. And umlaut, because this is in the table of must umlaut. Ye wala, mus umlaut. Jüngst. She is the youngest sister. She is the youngest sister. She is the youngest sister. Sister, die Schwester hota hai. You know that. Sie ist die. Superlative mein always you will use die. And even if you are using am, it is automatically superlative. Because an, dem, that is definite to case hoga hi hoga. Okay. Meri awaaz sun rahi hai aapko? Sir, aapki awaaz aa rahi hai, par bar bar inke liye bar bar on kar dete hai mic to bar bar screen. हाँ, अपना माइक ऑफ रखिए प्लीज. माइक ऑफ करो, जब आपको बोलना हो तब आप ऑन कर लो, है ना, क्योंकि फिर वो बीच में थोड़ा सा शोर आता है. ओके, सेंटेंस क्या था? शी इज द यंगेस्ट सिस्टर. सी इज द यंगेस्ट सिस्टर. जी इज द यंगस्टर. यंग का एसटी तो वैसे ही लगना था, और उमलाउट बिकॉज इस कैटेगरी में है, एंड ई बिकॉज ऑफ द टेबल पिस्टल. जी इस्ट दी यंगस्ट स्वेस्टर. और नाउ इफ आई से द सिस्टर इज द यंगेस्ट, die Schwester ist am jüngsten. Ja. Ja. Die Schwester ist am jüngsten. So, ये मुंह सुमलाउट वाली टेबल आपको लर्न करनी पड़ेगी, और किसी को और अगर श्रद्धा हो तो वो इसको भी कर सकता है. निष्ठ उमलाउट, इधर एक टेबल मैंने लिखी है, निष्ठ उमलाउट. इसके आगे और कुछ नहीं बताने वाला हूं आज, इतना काफी है, डोंट वरी. सो फ्लाक, फ्रो, रो, स्टोल्स, चार्ट. तो अब इसको कंपेरेटिव जनरली रूल क्या है एक्चुअली, ये मैंने आपको लिखवा दिया. बाकी रूल तो ये है कि इन पे उमलाउट नहीं लगेगा. बाकी अगर छोटे वर्ड हों जिसमें
राइट रूल तो ये है कि इन पे नहीं लगेगा, क्योंकि एक्सेप्शनल केस बतानी चाहिए ना जिन पे नहीं लगता। बट मैंने ये इसलिए लिख दिया कि एक्चुअली ये इतनी बार आते हैं, इतनी बार आते हैं कि हर दसवें हर पांचवें पे आपको इनमें से कोई यूज हो जाता है, तो नहीं लगता बताने के बजाय मैंने सोचा इनको ये बताओ कि इनमें लगता है। नहीं लगता तो जब आएगा तब देखी जाएगी, आते तो ये है ना जनरली। तो रूल तो यही था कि इनमें नहीं लगता, बाकी कोई भी छोटा एडजेक्टिव है और जिसमें ए ओ यू आ रहा है उसके फर्स्ट लेटर में, फर्स्ट एडजेक्टिव ए ओ यू में मतलब उमलाउट लगता है, ये है रूल। अब कहीं सोच रहे हैं कि सर ये आपने क्या बताया अभी लास्ट में, दोबारा बताओ। वो ये है कि एडजेक्टिव कोई भी छोटा एडजेक्टिव है और उसमें ए ओ यू, ए ओ यू पे ही तो उमलाउट लगाते हो, टी पे थोड़ी लगा देते हो, नहीं ना, आई पे भी नहीं लगते, ए ओ यू पे ही लगता है। कोई भी छोटा एडजेक्टिव है उसके ए ओ यू पे फर्स्ट पे, किसी में दो बार भी आ सकता है ना, डबल ए भी आ सकता है, तो फर्स्ट पे जनरली उमलाउट लगता है। सो इनमें नहीं लगता, या तो ऐसे लर्न कर लो या फिर ऐसे लर्न कर लो, इनमें लगता है या फिर दोनों लर्न कर लो, दोनों का फायदा अलग होगा, वो बाद में समझ में आएगा आपको, ठीक है। इनके कंपेरेटिव और सुपरलेटिव, ये भी बात ध्यान रखनी है कि एक बार कंपेरेटिव में लग गया तो सुपरलेटिव तक रहेगा वो, ऐसे नहीं कंपेरेटिव में तो लगा दिया और सुपरलेटिव में नहीं लगाया, ऐसे नहीं चलेगा। कंपेरेटिव और सुपरलेटिव में उमलाउट लगेगा केवल इनमें। और कंपेरेटिव बनता कैसे है, सिंपल, ई आर लगा दिया और सुपरलेटिव में एस टी या ई एस टी, या तो एस टी लगा दो या ई एस टी लगा दो, ये क्या खास बात है इनकी, दीज आर स्पेशल। जनरली तो आपको ई आर और एस टी या फिर ई एस टी लगाना होता है कंपेरेटिव में और सुपरलेटिव में, बट इनमें ये नहीं चलता, दे आर रिबेलियंस, इनका अलग ही है। जी का, गुड का, बी से होता है आगे, गुड, बेसर, बेस्ट, अम्बेस्टन, समझ गए ना आप, अम्बेस्टन की जगह डेर बेस्टी भी आ सकता है, गैर लीवर, बेसर, फील मेयर, हॉक शोहर, ना और then there will be superlative, clear, these are some basic adjectives you are expected to learn them by heart। ये बार बार आते हैं, एक्चुअली ये भी मैंने वो निकाले हैं जो इतनी बार, इतना B1 की बुक में मैंने देखा ये बहुत बार आए हैं, सो मैंने कहा इनको भी निकाल के रख दूं, A2 B1 में जनरली ये वर्ड दिखेंगे बार बार। ओके, clear। And now you also know that in comparative also adjective ending will be there. Yeah? Ich habe ein besseres Buch. Ich habe ein besseres. So, good mein to bolta hi tha main, gutes Buch. Ab besseres Buch bhi bolunga. Bestes bhi bol sakte hain kya? Bestes bol sakte hain? Nahin. Ya to hum bolenge am besten, ya bolenge das beste. सुपरलेटिव में हमेशा द लगेगा ही लगेगा, यू आर द बेस्ट, यू आर द मोस्ट इंटेलिजेंट, द लगेगा ही लगेगा, अ से काम नहीं चलेगा वहां पे। ये क्लार, एंड आफ्टर कंपेरेटिव और पॉजिटिव देर विल बी नोमिनेटिव केस, गॉट इट, दस वार एस। ओके, ये चैप्टर आपका हो गया। इसके अलावा आपको एक बेसिक चीज और बताता हूं, या